आफ्टरनून व्यूअर्स, वेलकम टू चैनल सभी मेहमान के लिए व्यूअर्स सुनी थी ठीक हो जहाँ रहो खुश रहो हालेलुया रब्बुल आलमीन। गुड आफ्टरनून व्यूअर्स। तो आज मैं पका रही हूँ यहाँ चिकन का कलेजी पका रही हूँ व्यूअर्स आज। तो ये हमारा लंच के लिए पका रही हूँ। अभी तक हमने लंच नहीं की है व्यूअर्स, बस 4 बजे से व्यूअर्स। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू चैनल सबीद इमरान। गुड आफ्टरनून व्यूअर्स, कैसे हैं व्यूअर्स? उम्मीद ठीक हो जहाँ रहो खुश रहो आमीन या रब्बुल आलमीन। सो आज मैंने व्यूअर्स कुक की है यह चिकन का कलेजी। सो उम्मीद है व्यूअर्स हमारा ब्लॉग को मुकम्मल देखो। उम्मीद है ये चिकन का कलेजी मैंने कुक की है या पसंद आएंगे आपको लोगों को व्यूअर्स, आप लोगों को पसंद आएंगे। मुकम्मल देखो व्यूअर्स। तो ये मेरा बेटा इमरान लंच करते हैं फिर स्कूल जाएंगे। ये चिकन का कलेजी तलीशी है। मैंने यहाँ गाजर डाला है, आलू डाला है। कहते कि चिकन कलेजी या सो ये दलीशी है व्यूअर्स। सो उम्मीद है व्यूअर्स दवा में याद रखो। अल्लाह हाफिज़। हेलो व्यूअर्स, ¿cómo está Kila? Good afternoon viewers. So viewers, ngayon, chicken ka atay, atay, chicken ka atay, so carrots, saka patatas. So ये मैंने कुक की है व्यूअर्स। So viewers, कमुस्ता Kila? So viewers, खुदा हाफिज़, टेक केयर।